Why you love gardening? Because it teaches. अपने काम से काम रखो। गार्डनिंग शोज में काम ही नहीं खत्म होते तो क्या घंटा दूसरों की लाइफ में क्या चल रहा है पता करें। इट बिल्ड स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ तो बनेगी ही ना। रोज 10 गमले इधर से उधर उठा के रखो तो कभी पॉटिंग मिक्सचर बनाओ और कभी रिपॉटिंग। फालतू में लोग यहाँ जम जाते हैं। अ चेंज इज ऑलवेज गुड। लाइफ में इतना चेंज किया है कि अब बस गमला चेंज करने में ही सुकून मिलता है।